हेलो फ्रेंड, जय जगन्नाथ। वेलकम टू अंजन aseel ब्रीड। तो मो फार्म रो किछिटा कुकुड़ा आपण मानक पई देखि आछि। देखो तो टॉप क्वालिटी सब हम टॉप फीमेल रखा है 3.5 किलो 4 किलो नखा ओजन हेबे आउ 3 किलो 2.5 किलो नखा भी ओजन अछि। बट क्वालिटी थिबा दरकार। मैं टेल क्वालिटी निहाती मोर भाई देख पथिबे आपण टेल क्वालिटी जदि नथियो मो कुकुड़ा रखिंग बनू थुंट बरम टिके बड़ रहिबो चलिबो, किंतु टेल क्वालिटी लांजो जिमती भाई बहुत सुंदर रहिया दरकार। देख पाते मो जो कुकुड़ाटा भी देखिबो लांजो किंतु भाई परफेक्ट लांज पाइबो। एबे एगाक सेल पाई नाहांती तो एबे मु आपनको खाली शो कर दूँ कौ कुकुड़ा अच्छी कौ क्वालिटीर। ये देखते आम सब तो पैरट बिग्र ही जो अच्छा पैरट बिग्र मेलटा ही आम 4.5 प्लस एटा पे ही 4.5 मासर मेलटा पैरट बिग टेम्पर टेल सब कुकुड़ा रहा। बर्तमान सेल पाई अच्छी हाई फ्लावर जो तमिलनाडु यहाँ आसाला। तो यहाँ देख पाते 4.5 किलो प्लस अच्छी मेलटा। तो ये मेलटा सेल पाई अच्छे एवं जस्ट यहाँ ब्रीडिंग कर सारापर मुझे सेल करदेमी। जो भाई नापी चाहते मत व्हाट्सएप मेसेज करेंगे कि कॉल करेंगे। आ डायरेक्ट जदि आप मो पाखर कुकुड़ा छुआ नापी चाहते मोर व्हाट्सएप ग्रुप में आप निहाती जॉइन हो रोतु। तो जॉइन है आप कुकुड़ा छुआ निश्चय पाइबे कहीं सेमतिका भाई मु पर्सनाल कहीं रखिपारे कुकुड़ा छुआ हमें जो ग्रुप में पकईदे सागे सागे सरी जाती। तो ग्रुप में जॉइन होगापी एमती डायरेक्ट देख मो यूट्यूब चैनल देखो मो बायो थी लिंकटा व्हाट्सएप ग्रुप डायरेक्ट आपन जाइए डायरेक्ट जॉइन हो रही पारे। तो सीट जॉइन है मोर जिते भी कुकुड़ा छुआ अवेलेबल होती मुझे पकाए। तो सीट पकड़ा आप सागे सागे इमिडिएटली किसी एडवांस देके आप छुआ नहीं पारे। आठी कौन ठकामी हुए भाई। तो जो ओडिशार जोटी भी हो जदि मो द्वारा पठाइबा द्वारा संभव होइतो मु निश्चय पठेई पारिमी। आ सेमती के एठी किछि भाई फ्रॉड हुएनी। जो भाई जोटा भी देखा होइछि से जिनसटा तांकु ही दिया जाइछि। आपण ग्रुप रे रहिला पर आपण जानि परिबे मो जिनस भी केमती का अछि। आपण माने कमेंट करंतु एपटे देखंतु सब टॉप क्वालिटी हमर रखा हुए मो फार्म रे। आ भाई गोटे कथा कहूँ जो भाई जो चैनल रू ऑर्डर कर भाई तांको टिके देखि चाहिए नियंतु। एबे बहुत सारा फ्रॉड होची मोते बहुत सारा मेसेज आछि भाई मोर एमती पैसा सरीगला सेमती सरीगला बहुत सारा फ्रॉड होची भाई देखि चाहिए नियंतु कुकुड़ा छुआ। तो क्या पैसा दबा आगुरी टिके देखंतु। तो ये किसी सेमती ठकाई मैंने जदि भी डाउट होची मो ग्रुप रे जॉइन होकर रुहतु मो विषय जानतु तापर जे कुकुड़ा छुआ नियंतु। तो डायरेक्ट जॉइन होगा जातु मोर बायो को से लिखाई लिटू aseel फार्म बालेश्वर। तो ये भी देख पार्थे आपन आगे 2 मासर 1.5 मास भाया छुआ अच्छा तो यहाँ सेल यही छुआ नापी चाहते तो व्हाट्सएप ग्रुप रे जॉइन होते वीडियो देखते बहुत बहुत धन्यवाद। जय जगन्नाथ।